ये है वर्ल्ड्स स्मॉलेस्ट बूम बॉक्स। इसके ऊपर लिखा हुआ भी है वर्ल्ड्स स्मॉलेस्ट बूम बॉक्स। और बूम बॉक्स का मतलब होता है इसके अंदर 2 स्पीकर लगे हुए होते हैं और बेस भी तगड़ा आता है, बूम बूम भी होता है। वैसे जनरली स्पीकर इतने बड़े साइज के रहते हैं जिनके अंदर बेस आता है और 2 स्पीकर सेटअप रहता है, लेकिन ये लिटरली इतना छोटा सा है, 4000 रुपए का है। इससे सस्ते तो ये बड़े वाले स्पीकर आ गए थे। तो अब देख भी लेते हैं। ओके, ये है गाइस वर्ल्ड्स स्मॉलेस्ट बूम बॉक्स। इसके सारे बटन एक्चुअली वर्किंग है। ये वॉल्यूम कंट्रोलर भी है, ये भी है, और देखो यहाँ पे ऑन वाला बटन भी है। ओ भाई सच में चला, लग रहा है रेडियो जैसा है लेकिन ब्लूटूथ से चलता है। ये पेयर करना पड़ेगा। ओके, तो कनेक्ट कर लिया है। अभी एक सॉन्ग बजा के देखते हैं कि इसका साउंड कितना है। ये कैसी आवाज आ रही है इसमें से? भाई वीडियो चल, ये कहीं और से सिग्नल